ओके, हेलो फ्रेंड्स। सो बेस्ड ऑन आवर प्रीवियस लेक्चर्स, चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। इस पे सर आज की क्लास में हम सिर्फ क्वेश्चंस करेंगे, ये पार्ट 2 है। पिछले क्लास में हमने कौन थ्योरी भी समझाया था और क्वेश्चंस भी किया था। आज उसके आगे बढ़ते हैं। सपोज मेरे पास पहला क्वेश्चन ये है, इसको मुझे असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो देखो, इसको दो तरीके हैं, या तो एक नॉर्मल तरीका लो। अदरवाइज ये क्वेश्चन देखो तो मुझे जैसे 4√16 देखा आपके मन में लॉलीपॉप आना चाहिए, लाइक ये 2 है, राइट। ये 2 की पावर 8 से ज़्यादा है, 8 के क्यूब रूट 2 होता है, ये 8 से ज़्यादा है, मतलब ये ग्रेटर दैन 2 है। √3 को पता है 1.73 लेस दैन 2 है ये, राइट। तो पहली बात करो तो ये 2, अब जस्ट चेक मुझे करना है कि ये नंबर क्या होगा, √80 क्या होगा। 2 की पावर 6 कितना होता है, 2 की पावर 6 कितना, 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16 32 64, राइट, 64। अब इसका मतलब क्या है, 80 है ये, 128 से कम है 64, मेरे 2 से बड़ा तो है ये नंबर, 2 से बड़ा तो ये नंबर है, बट 2 से बड़े 2 नंबर हैं, तो भी हमें चेक करना पड़ेगा। चलो मैं अगर चेक कर लूँ, 9 की पावर 1/3 और 80 की पावर 1/6 में कौन बड़ा है, राइट। तो देखो इसको लिख सकते हो 9 की पावर 2/3, राइट, और ये 80 की पावर 1/6 है, राइट। तो सोचो कितना हुआ, ये 81 की पावर 1/6 हुआ, राइट। और ये कितना हुआ, ये हो गया 80 की पावर 1/6। देखो कौन सा नंबर छोटा है, ये नंबर छोटा है, राइट, ये नंबर छोटा है। इसका मतलब हम क्या करेंगे, इसको बड़े आसानी से कर सकते हैं, √3 एंड 4/16, क्योंकि ये 2 है और ये 2 से छोटा है √3, तो बाकी दोनों में 80 की पावर 1/6 छोटा है, मतलब कि 6√80 एंड देन 3rd√9। सो गाइस दिस इज इन द इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द नंबर्स। चलिए अगले क्वेश्चंस को लेते हैं। अगला क्वेश्चन अगर लूँ मैं, सपोज मेरे पास एक क्वेश्चन है कि लाइक अरेंज द नंबर्स इन असेंडिंग ऑर्डर 2⁻60 एंड 3⁻48, 4⁻36 एंड 5⁻24। अगर इस क्वेश्चन को करना है तो क्या करेंगे हम, अगेन अगर हमारे पावर्स फ्रैक्शन में होते थे तो हम एलसीएम लेते थे। यहाँ पे पावर फ्रैक्शन में नहीं है यहाँ पे, तो इसमें क्या करेंगे, इसका एचसीएफ लेंगे। एचसीएफ साफ साफ दिख रहा है, 60 48 36 24 का 12 है, इसको हम लिखेंगे 2 की पावर 12 गुणित 5, राइट, 2 की पावर 12 गुणित 5। तो होगा क्या, ऐसे सोचो, 3 की पावर 12 गुणित 4, 4 की पावर 3 गुणित 12 एंड 5 की पावर 2 गुणित 12। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 2 की पावर 5 की पावर 12, मतलब 32 की पावर 12। ये कितना हो जाएगा, 3 की पावर 4 की पावर 12, मतलब 81 की पावर 12। ये हो जाएगा 4 की पावर 3 64 की पावर 12, और ये कितना हो जाएगा 25 की पावर 12। तो एक रूल हमने पढ़ा था कि अगर a की पावर x, राइट, इज़ लेस देन b की पावर x, तो a लेस देन b होता है ना। अगर a लेस देन b है तो ये छोटा होगा। तो उसके हेल्प से हम क्या कहते हैं यहाँ पे, लाइक तो सबसे छोटा है 25, यानी 25 का मतलब 5 की पावर 24 के करस्पॉन्डिंग नंबर, ये वाला नंबर है, राइट। फिर उसके बाद हमारे पास 32 है, मतलब 32 की करस्पॉन्डिंग ये है 2 की पावर 60। उसके बाद हमारे पास 64 है, मतलब ये वाला नंबर है 4 की पावर 36 लेस देन, फिर ये नंबर है मतलब 3 की पावर 48। सो दिस इज दी आवर सोल्यूशन। अगला क्वेश्चन करते हैं गाइस, सी। तो अगले क्वेश्चन में क्या होगा, सपोज मेरे पास नया क्वेश्चन है, इंक्रीज द नंबर इन असेंडिंग ऑर्डर, √2, राइट, √2, 3rd√9, 4th√16 एंड देन 5th√32। सो सी गाइस दिस इज अगेन अ क्वेश्चन। अगर आपने मैथमेटिक्स से प्रैक्टिस किया बहुत आसानी से कर सकते हो। ये 2 है, ये 2 है, राइट, ये √2 है और ये ग्रेटर देन 2। सी 9 की पावर 1/3 ना, मतलब 8 की पावर 1/3 क्या, 8 तो 8 का क्यूब रूट 2 होता है, तो ये 2 से बड़ा हो गया। 2 से छोटा कितना होगा, √2 लेस देन 4th√16, बराबर है ये 5th√32 से, और ये लेस देन 3rd√9 से। सो दिस इज़ अ वेरी इजी, हम कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन सपोज मैं कहता हूँ, तो क्वेश्चन इज 3√2 एंड 3√7 इंटू है गाइस, ये 3rd रूट नहीं है, 6√5 एंड ये 2√20। इन तरह के क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि अगर पावर है ही नहीं तो क्या करना होता है, अंडर रूट सब में लगा हुआ है। अगर सब में अंडर रूट है तो हम क्या करते हैं, इस बाहर जो नंबर है उसको अंदर ले जाते हैं। तो अंदर ले जाएंगे तो स्क्वायर रूट है तो 2 की पावर के साथ जाएगा, 2 की पावर के साथ जाएगा, मतलब 3 3 9 18 हो जाएगा। ये 3 3 9 से 63 हो जाएगा। ये 6 6 36 5 180 हो जाएगा।
ये 2 दूनी 4 भी सब में 180 80 हो जाएगा, राइट। तो सबसे छोटा कौन सा है? 18 है, राइट। सबसे छोटा 18 है, तो सबसे छोटा 18 है, तो उसको उसी हिसाब से एडजस्ट कर लेते हैं। क्या हो जाएगा? √18 मतलब 3√2 सबसे छोटा। उसके बाद 63 है, 3√7। उसके बाद 80 है, 2√20। उसके बाद 180 है, तो 6√5। ये नंबर ये हो गया असेंडिंग ऑर्डर में हमारे नंबर्स। अगला क्वेश्चन करते हैं फ्रेंड्स। सपोज मेरे पास एक ये क्वेश्चन है कि अरेंज द नंबर्स इन असेंडिंग ऑर्डर एंड नाउ यू हैव द नंबर्स 2√18, 2√8 मतलब स्क्वायर रूट ऑफ 8, कभी कभी लिखते हैं 2 को, कभी नहीं लिखते। 4th रूट ऑफ 13, 5th रूट ऑफ 16 और ये 10th रूट ऑफ 41। इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है? इस क्वेश्चन में बताना है कि नंबर कौन से सबसे छोटी संख्या है। तो सबसे छोटी संख्या, कभी कभी क्या होता है क्वेश्चन में ये नहीं पूछता है असेंडिंग ऑर्डर में, ये भी पूछता है कौन सी संख्या सबसे छोटी है, कौन सी संख्या सबसे बड़ी है। तो अब सोचो क्या करेंगे इसमें। ये क्या लिखा हुआ है? 8 की पावर 1/2, 13 की पावर 1/4, 16 की पावर 1/5, 10, 41 की पावर 1/10, राइट। तो 2, 4, 5, 10 का एलसीएम हो गया 20। इसको लिखेंगे 8 की पावर 1/2 मतलब 10/20, राइट। 13 की पावर 1/4 मतलब 5/20। फिर 16 की पावर 1/5, 16 की पावर 4/20, राइट। और 41 की पावर 2/20। तो सबसे छोटी संख्या बताना है। इसमें क्या करेंगे? सपोज मैं कहूँ 8 की पावर 10, 8 की पावर 10 कितना हो रहा है गाइस? 8 की पावर 10 मतलब 2 की पावर 3 की पावर 10, 2 की पावर 30 हो रहा है, बहुत बड़ा नंबर आएगा। 13 की पावर 5, 13 3 में 169 इंटू 13 इंटू 13, बहुत बड़ा नंबर आ जाएगा। 16 की पावर 4 मतलब 2 की पावर 4 चौक 16, राइट। सो इट इज़ अगेन गोइंग टू 32,000 के आसपास। और 41 का स्क्वायर देखो, सबसे छोटा नंबर, ये 1700-1600 के आसपास नंबर आएगा। तो ये जो है आपका सबसे छोटा संख्या हो गया। तो मैं कहूँगा दिस इज़ द स्मॉलेस्ट नंबर, राइट। चलो इसको अरेंज करना है अगर असेंडिंग ऑर्डर में, आपको होमवर्क चलो देता हूँ, इसको अरेंज करो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि अरेंज द नंबर्स इन असेंडिंग ऑर्डर। 2 की पावर 250, 3 की पावर 150, 5 की पावर 100 और फिर 4 की पावर 200। तो देखो क्या होगा ये। अगेन पावर फ्रैक्शन में नहीं है तो एचसीएफ काम करेगा। 2 की पावर क्या लिख सकते हो इसको? 2 की पावर 5 गुणित 50, तो 2 की पावर 5 गुणित 50 मतलब 2 की पावर 5 की पावर 50, राइट। सिमिलरली यहाँ पे 3 की पावर 3 गुणित 50, फिर ये 5 की पावर 2 गुणित 50, राइट। फिर 4 की पावर 4 गुणित 50, तो 2 की पावर 5 32 की पावर 50, राइट। 27 की पावर 50, 5 स्क्वायर 50, 4 की पावर 4, 16 चौका 64 चौका 256 की पावर 50। तो सबसे छोटा नंबर कौन सा है? सबसे छोटा नंबर 27 है, सॉरी सबसे छोटा नंबर 25 है, फिर 27 है, फिर 32 है और फिर 256 है, राइट। हम अरेंज कर सकते हैं। 25 की करस्पॉन्डिंग 5 की पावर 100, 27 करस्पॉन्डिंग 3 की पावर 1/50, उसके करस्पॉन्डिंग देन 32 की करस्पॉन्डिंग 2 की पावर 250 एंड उसकी फिर 256 करस्पॉन्डिंग 4 की पावर 200। तो ये हो गया हमारा नंबर्स, राइट। सपोज मैं एक क्वेश्चन और करता हूँ और फिर सिंपल क्वेश्चन है कि लाइक नंबर्स को अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में एंड द नंबर आर 0.16, राइट। 0.16 का अंडर रूट, ये हो गया 0.16 का स्क्वायर एंड फिर ये हो गया 0.04, राइट। तो गाइस सी दिस इज ऑल्सो 0.04 ना, दिस इज ऑल्सो 0.04 है कि नहीं? नहीं ओके। सो सपोज हमारे पास ये क्वेश्चन है, तो क्या करेंगे इसमें? ये 0.16, इसको क्या करोगे? अगर इसको पता करो तो ये 0.4 है, राइट। ये 0.04 है, ये 0.16 है, ये 0.16 का स्क्वायर कितना होगा? 0.256 होता है, 256। तो 4 अंकों पे दशमलव लगाएंगे, राइट। 4 अंकों पे दशमलव लगाएंगे तो ये हो जाएगा आपका ये, और 0.04। तो अरेंज कर लो। सबसे छोटा कौन सा है? 0.0256, 0.16 का स्क्वायर लेस देन, उसके बाद कौन सा है? 0.02 के बाद 0.04 है, तो 0.04, उसके बाद है 0.16 और उसके बाद है 0.4 मतलब अंडर रूट 0.16। सो ये नंबर हो गया असेंडिंग ऑर्डर में। दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वेरी इजी एज वेल, वेरी गुड ऑल्सो।
So guys, hope you enjoyed this video. Stay connected and enjoy.